बेनाडिल कफ सिरप दोस्तों, अगर आपको खांसी आ रही है, किसी भी कारण से खांसी आ रही है, जैसे सर्दी जुकाम की वजह से खांसी आ रही है, फिर सूखी खांसी आ रही है, जो है खांसी के साथ साथ आपको जो बार बार छींक आ रहा है, आँख से पानी गिर रहा है, सर्दी जुकाम की वजह से खांसी आ रही है, या फिर बलगम वाली खांसी आ रही है, सूखी खांसी आ रही है, काली खांसी आ रही है, तो उसको ठीक करने के लिए आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस सिरप का जो है बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी देखा गया है खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए। और इसकी डोज की बात करें दोस्तों, इस तरफ आप देख सकते हैं इसका डोज जो है लिखा गया है। और अधिक जानकारी के लिए आप चाहें तो डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। ऐसे ही दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।